देखते हैं आज क्या मिलता है। ये क्या, ये तो रोलर जैसा लग रहा है। आओ वाओ ब्यूटीफुल, नाइस, वाह ब्यूटीफुल, वाह। इसको रख लेता हूँ, चलता हूँ आगे। आज खूब सारा खिलौना ढूंढूंगा। आज मैं चाहे जो हो जाए, आज बहुत सारा खिलौना खेलने ले जाऊंगा अपने खेलने के लिए। अरे ये क्या, फिर पाया मैं। वाह ये तो काफी अच्छा लग रहा है। इसके साथ आज घूमने घूमने करूंगा, आज इसी के साथ घूमने जाऊंगा। वाह ब्यूटीफुल, नाइस। इसको रख दो, चलो आगे देखते हैं आगे और मुझे क्या मिलता है। आज मैं खूब मजे करूंगा, आज खूब खिलौना पाया हूँ, आज पाऊंगा। और ये क्या है। अरे नाइस, ब्यूटीफुल, सो स्वीट। वाह डुग्गू, क्या लड़की है डुग्गू, जिप्सी। चलो आगे चलते हैं, आगे और देखते हैं आगे क्या है, क्या है आगे और क्या है, क्या है क्या है। ये क्या, बड़ा नीला नीला वाइट दिख रहा है। वाह ये तो उड़ा जा रहा है, उड़ा जा रहा है। रुक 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 रुक, अरे रुक जा रुक जा रुक जा रुक जा। अरे नहीं नहीं, मेरे साथ चल, आज मैं तेरे साथ खूब खेलूंगा। चल बैठ, चल चल। और आगे देखता हूँ, और आगे आगे आगे। ये क्या, ये तो गणेश, ये क्या ढोलक ढोलक। वाह एंग्री बर्ड छपा है, ये तो बजते भी है। वाह गणेशाय, वाह वाह। बोलो सब कमेंट में ओम गणेशाय नमः, बोलो जल्दी से। इसको भी रख लेता हूँ, इनके साथ भी खेलूंगा। चलो और आगे देखता हूँ क्या मिलता है, क्या मिलता है। वाह ये क्या, नाइस ब्यूटीफुल, सीएनजी ऑटो रिक्शा, ग्रीन इंडिया। वाह ये तो ग्रीन और पीले में है। चलो इसको भी रखता हूँ, आज इसके साथ भी खूब खेलूंगा। चलो आगे देखता हूँ आगे क्या है। चलो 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 चलो। ये क्या, ये तो हेलीकॉप्टर है, वो भी रेड और पीले में। वाह इंडिया के झंडे के साथ जय हिंद जय भारत, ये भी लिखो सब कमेंट में फास्ट। और वाह इसको भी रख लेते, इसको भी चलते हैं जल्दी जल्दी से, इसको भी ले चलते हैं। आज घर में खूब सारा खिलौना ले जाएंगे, आज खूब खेलेंगे। ये क्या, ये क्या है। हट जाओ हट जाओ हट जाओ हट जाओ। वाह नाइस, उठ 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 उठ। वाह ब्यूटीफुल, ये तो भाई मस्त है, ये तो बजाता भी है ढोलक के साथ, एंग्री बर्ड गुस्से होते हुए। वाह ये देखो, इनको भी रख लेता हूँ। चलो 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 और आगे देखता हूँ, और आगे मुझे क्या मिलता है। आज तो बहुत सारा खिलौना इकट्ठा कर लिया हूँ। और ये क्या है, अरे ये क्या है। वाह ये तो बजता भी है, नाइस ब्यूटीफुल। वाओ ओ नो नो नो, वाओ इसको भी रख लेता हूँ। जल्दी से वीडियो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, शेयर करो जल्दी से दोस्तों मेरे। बाय दोस्तों, देख रहे हो आज खूब खेलूंगा। बाय।